दिस इज इंडियन ओशियन। देखिए आप इनकी लहरें और आवाज़ें सुनिए। आपको घर बैठे हम इंडियन ओशियन की सैर करा रहे हैं। देखिए देखिए देखिए। मैं ज़्यादा उधर जाऊंगी तो अभी हम लोग यहाँ थोड़ा सा पास में जाने वाले हैं नीचे और इसका मज़ा उठाने वाले हैं। बाय बाय।